का खेल है। आज भी प्रो मैच है, मैं और केशव हैं एक ही टीम में। हमें तुरंत बैट डिस्ट्रॉय करके अपनी प्रोगिरी दिखाना है। अरे यहीं पर देख ला वापस भाई, यहाँ पर रिसोर्स लेते हैं भाई, आके देखेगा तो अब देख वो हट गया। अब देखेगा ले तो क्या बोलेगा। चल बैठ डिस्ट्रॉय। अरे मैं आगे गया। अच्छा 2 ही आयरन तो बचा है, ले 2 आयरन ले। कहाँ गया? अबे ले जितना आयरन लेगा। ए है भाई मत कर, चल ना तू चल। I saw it. न्यू गेम। अच्छा ठीक है, मैं देखता हूँ। बचा हूँ मैं अभी ना। चल आप वीडियो देखते हैं याला। नहीं मैं हार गया। देखते हैं यार, आना बता रहा भाई, तू बताया फिर मैं मम्मी से खोज लूँगी। कैसे बताओ ना मैंने क्या बताना? क्या बोला तुमने? ये वाला वीडियो कौन सा वाला? जिसमें हम दोनों हाथ है। ना अरे मेरे में नहीं खुल रहा। गेम खेलना, ये भी ये वाला गेम खेलना। खेलो तो कैसे
गेमिंग मोड इज ऑन। हां बात अभी आप चल न्यू गेम, पता हो पाएगा थोड़ी देर में ना। चल आजा न्यू गेम करते हैं। नहीं मेरा नहीं बना। चल न्यू गेम, फिर से इनवाइट करूँगा ना। नहीं मैं क्या हो गया? चले ठीक है तुझे ओ मेरा वीडियो आ गया। ग्रुप साइड दिखाना अपना वीडियो। जैसे वीडियो देख तो हम लोग साथ में खेल सकते हैं। ठीक है साथ करते हैं तो पता चलेगा कि उस समय तुम क्या कर रहे थे, उस समय मैं क्या कर रहा था। हाँ कौन सा टी-शर्ट पहनोगी? ये ब्लैक, ये वाला पहनोगी कि वही ब्लैक पहन लेते हैं। यही है ना? नहीं येलो में, ब्लू में थे पत्ते। ऐसे ये है ना? होगा। कैसे होगा? अरे पहले ऑफ तो कर लो ऊपर से। तुम अच्छा बच्चा है भैया, खेलता है। ये तो डायरेक्ट जीन्स पहना देंगे। हाँ डायरेक्ट जींस ही पहना बेटा ये ब्लैक वाला पहन के चलोगे क्या? प्रॉब्लम कोई